नमस्कार, मेरा नाम गौरी है। मैं राजस्थान से हूँ। मेरे को बहुत टाइम से एलर्जी रह रही थी, जिसके कारण मुझे सुबह बहुत दिक्कतें आती थी। सुबह उठने के बाद मेरे नाक से पानी आता था, आंखों से पानी आता था और मेरे सर में बहुत दर्द रहता था। मैंने बहुत जगहों से इलाज करवाया, सफेद दवाई दिया करते थे जिससे मुझे 2-3 दिन तक असर रहता था, लेकिन उसके बाद वही हो जाता। फिर मुझे मेरे किसी दोस्त ने डॉक्टर शारदा के बारे में बताया। मैंने वहाँ से 1 महीने की दवाई खाई और मुझे बहुत फ़र्क पड़ा और मैं डॉक्टर शारदा को बहुत थैंक यू करना चाहती हूँ और मैं आप सभी को भी ये कहना चाहूँगी कि आप भी यहाँ पे विजिट करें। थैंक यू।